जंगल में एक नन्हा हाथी रहता था, गोलू। सब उसे कहते, तुम बहुत धीमे हो। गोलू उदास रहने लगा। एक दिन जंगल में आग लग गई। छोटे जानवर डर गए और भागने लगे। तभी गोलू आगे आया और उसने अपनी सूंड से तालाब का पानी उठाया और आग पर डालने लगा। बिना रुके बार बार वो पानी डालने लगा। उसे देख गिलहरी, खरगोश और पक्षी भी साथ आ गए। थोड़ी देर के बाद आग बुझ गई। शेर बोला, आज गोलू ने हमें सिखाया कि ताकत शरीर में नहीं, हिम्मत और अच्छे दिल में होती है। गोलू मुस्कुराया और बोला, आज मुझे खुद पर भरोसा हो गया। दोस्तों, हर कोई खास होता है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा।